सर्दी, जुकाम, खांसी, अजीर्ण, पेट दर्द, खट्टी डकार, गैस, जी घबराना और आदि अन्य ऐसे कई बीमारी जो अमूमन आज तौर पर हमें होते हैं, उससे छुटकारा पा पाएंगे बिल्कुल पूरी तरीके से। और यह एक बिल्कुल ही बिना साइड इफ़ेक्ट वाला उपचार मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव कुमार और आप देख रहे हैं ट्रिक्स एक्सपर्ट। दोस्तों, आप या मैं या फिर कोई भी व्यक्ति या फिर पहले जो परंपराएं होती थी, हर कुछ एक सिस्टम से चला, एक सिस्टम से बना, धीरे धीरे अनुभव और ज्ञान के आधार पर एक नियम कानून और एक जिसे हम घरेलू नुस्खा या उपचार या आयुर्वेद या चिकित्सा आदि कहते हैं, वो होता है। ठीक है, तो एक ऐसा नुस्खा या फिर ऐसा घरेलू चूर्ण मैं आपको बताने जा रहा हूँ जिसे आप घर में खुद से बना सकते हैं। उसके लिए आपको क्या चाहिए, आप उसे नोट कर लीजिए। सबसे पहले पीसी हल्दी, दूसरे नंबर पे काला नमक, तीसरे नंबर पे काली मिर्च पीसी हुई और चौथे नंबर पे अजवाइन भूनकर उसे दरदरा करके पीस लें। ठीक है, इन सभी को आप बराबर मात्रा में ले लें। अगर सबको 50 ग्राम ले रहे हैं, मान लीजिए पीसी हल्दी 50 ग्राम लिए तो सभी 50 ग्राम लें, 25 ग्राम ले रहे हैं तो 25 ग्राम लें और उसको बराबर मात्रा में मिला लें, मिक्स कर लें। ठीक है, स्वाद अनुसार आप मात्रा भी बदल सकते हैं। अगर आपको किसी चीज़ की मात्रा बढ़ाने से कड़वी या मीठी हो रही है तो उसे आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन बराबर ले, बेहतर होगा आपके सेहत के लिए। ये नुकसानदायक इसमें कोई भी चीज़ें नहीं है। इस चूर्ण को बनाकर रख लीजिए और जब भी इन बीमारियों में से या फिर कोई भी ऐसी बीमारी हो या परेशानी लगे तो गुनगुने पानी में आधा चम्मच चूर्ण आप ले लीजिए, जल्द ही राहत मिल जाएगा। चूर्ण आप गुनगुने पानी में, आप कहेंगे कैसे मैं पहले चूर्ण लूँ, क्या लूँ, पानी में ही मिला दीजिए। नहीं तो चूर्ण को हल्का सा पानी मिलाकर गोल गोल करके गोली बना लीजिए। ठीक है, आप इसे डेली भी ले सकते हैं। अब लेने का समय आपके मन में सवाल आ रहा होगा, तो आपको जब समस्या हो तब ले, नहीं तो आप सुबह सुबह खाली पेट ले लें या फिर रात में सोने से पहले ले, इस तरह से आप ले सकते हैं। तो हल्दी का सेवन वैसे भी आपको ज़्यादा करना चाहिए, काफ़ी सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है ये विभिन्न तरीके से, लेकिन अधिक प्रयोग कोई भी चीज़ का कहीं भी ना करें ज़्यादा लाभ के चक्कर में। तो इस वीडियो में मैंने आपको यह बताया कि परेशानियां आपको अनेक होगी आपके जीवन में, लेकिन हर परेशानी का एक इलाज, ये इलाज आप ट्राई कर सकते हैं। इससे आपको यकीनन कई चीज़ें छुटकारा मिलेंगी। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो यूज़फुल होगा। आने वाले समय में मैं आपको और भी कहीं बेहतरीन वीडियोस बनाऊँगा, बताऊँगा, जिसमें जीवन शैली को कैसे आप ठीक कर सकते हैं, अपनी सेहत को कैसे ठीक कर सकते हैं। बने रहिए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। हम फिर मिलेंगे, आप सभी अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान, जय जवान।